जैसे कि दोस्तों बांधवगढ़ नेशनल पार्क का टाइगर रिजर्व उमरिया से हम वापस जा रहे हैं अपने गांव सुखदास की ओर। लगभग दोस्तों हमको 1 घंटा से ज़्यादा ही टाइम लग सकता है, क्योंकि बांधवगढ़ नेशनल पार्क का पूरा जंगल भ्रमण कर लिया है। देखो दोस्तों, बहुत ही आनंद आता है शाम के वक्त। तो दोस्तों आज का हमारा सफ़र जो है उमरिया से सुखदास रहेगा, और आज जो है हम रास्ता चुने हैं वो बांधवगढ़ नेशनल पार्क का जंगल इलाका है। जंगल से होते हुए अपन बीच जंगल से होते हुए दोस्तों अपन जाएंगे सुखदास। तो इस सफ़र में आप लोग बने रहिए और खूबसूरत जंगल के वादियों का नज़ारा का आनंद लीजिए। हो सकता है कि कहीं हमें टाइगर देखने को मिल जाए या कि और कोई जंगली जानवर। तो एक खूबसूरत पल को मच चुकी है, और बने रहिए हमारे साथ वीडियो में, देखिए जंगल का नज़ारा।